तन कौन खांसी आवत है मेरे बाबू की कौनो समझ नहीं आवता है। कड़ियार ब्लाक में लिया गए हुआ डॉक्टर ससुरी के कहता है कायदे तोहरे बाबू खांसी है मजाक करना है। उनके डॉक्टर के ऊपर चढ़ चढ़ बैठा रहन बताओ कौनो खांसी आते चल तही दिनेश भैया बाबू खांसी आते लिया कहाँ से दवाई लिया उनके आराम लगा हम जब उठी कहा भाई लिया जब बाबू सुई दवाई कराओ आराम लग जाये। ऐसा तो बच्चे हरे 24 घंटा घूमत रहा थे समझे नहीं बाबा आई जाते तो लिया जाए होत करा ले सुई दवाई बाबू का आराम लग जाता है। भकर भकर मारत रहा थे जब देखा तब दूध माठा खाना का नहीं करे वजह से कि वैसे आते भकर भकर मारे पड़ा है आते आते बच्चा हरे हमारा लखर लखर जिंदगी खियाई अरे बाप खांसी आटे कौनो बीमारी कहाँ गए बाबू हमारे देखा तो नहीं न कौनो गए कस बाबू ये कैसे आई राम रे चलता है भौजी से मजा ले और देखी क्या करती हैं उनके हाल चाल पूछी करते हैं का नहीं करते हैं। हमारे बच्चा हरन के कुछ समझ में नहीं आता का जानी कहाँ गए का जानी कौने कार्य में लगा गेंदा बैठ खेली बाबू की टीवी हजार खांसी आवत है उनके सुई दवाई करावे के का जानी कहाँ रही गए हमारे बच्चा हरे 1 मिनट खातिर नहीं रहते घर दुआरे। आज तो बाबू की तबीयत ही खराब ही है सही होते तो और ठीक रहा कंडी ऊपर ही नहीं झुराती है खाना पीना समझ बना खवा दी सुई दवाई करावे के है कुछ एक पैसा का नहीं है का कहिए आई जाते तो लिया जाए बच्चा की सुई दवाई बाबू करा ली। भौजी का हाल बा का बच्चा हाल चाल तो सब ठीक है अपन बताओ तोहार का हाल ही है बैठा बे मुड़ोब चाह हाल ठीक बैठे कंडी उंडी का करती है बनाओ न तोरे जाऊं बूढ़ा बाबू वहाँ जाऊं खांसा थाका तो चला जाए दुनिया से खाई ही ना तब अरे बना फैला दे भाई कर तोरे बाबू खांसी आवत है चला दवाई के लिए चली कहाँ लिया चली कौन अस्पताल बढ़िया बा बढ़िया बाटे चला हुआ कोठियार में लिया चली उनके हिया क्या करे सरमंगला खिया। अरे हम कन्या बच्चा खिया चला जाते वो घर है अपने बाबू को उनके खांसी आते कहाँ सुई दवाई करान बढ़िया उनके वही तो करान है वही कराने हाँ। घर है कहाँ संग तुम आई पकड़ के बैठा रहे हाँ चला फिर चले हुए बहन लिया चले हुए बाबू सुई दवाई करा देंगे तवाले से करा दे आराम लग जाए जना। हाँ ये ऊपर या देख ले बाबू खांसी ऐसे कर कहाँ याद ले चल दवाई क्या ये सवेरे से ऐसे नाटक इनका होत कहूँ पर कहूँ मचानी पे कहूँ खरिहाने में कहूँ कहूँ चला जाता है चिपक चल दवाई क्या छिदाओ लिया चल बहुत खांसी ऐसे नहीं चला का बाबू तोरे पकड़े दिया कराई उठ के बैठा का ये देख ले ये बाबू खांसी हाँ ना करा दिन भेजा गुल्ली डंडा बैठ खेले तोरे तो आए तन कौन बाबू को अपने बाप को दवाई कराई ली चल तोरे आए तन हमका शादी ब्याह नहीं करेगा चल कस भौजी का करी हमारे न कल्ले करी का कि हमारे माथे हैं तोहर बाप माई इनका लिया चला दवाई का दवाई लिया चला और दवाई करावा अच्छे ढंग से ठीक हो जाए नहीं भौजी हम अकेले दवाई कर रही तार भतार कहाँ गए हमार भतार रुपया कमाई देता है जौन उछरत है दिन बयान गाता है पेल के तो कैसे जाना चाहिए हाँ तोहर बाप माई तू करोगे हम करा दे हम मेरा माउस लाद के कहाँ जाइए इनका चला तोरे आता मी एकदम से क्या करे तो मिर्गी मेरे बाप का तो मिर्गी आवत क्या उछल उछल के चढ़ता बैठा था ऊपर चला इनका पकड़ लाद के ले चली पहले दवाई करे बताइए मिर्गी आहू कुछ रे बच्चा ही पहले बच्चा वहाँ देखा बाबू चला उनका ले चली पता लग फिर आप लोग खा ले उतरी तो चला वहाँ छत के ऊपर बाबू तिनी के फिर कहूँ चढ़िए कुनू सुनी तो रहिए पावे पहुबे ना इनका ठीक है नहीं चला उठा कहाँ गए बाबू पता लगाओ कहाँ गए अब चली हेरी देखा ताहियन कपड़ा केले बच्चा मुड़वानी के रखे रे बाबू कहाँ गए बाबू अब चलो देखी अरे हो बच्चा वहाँ देखा बाबू जाए के लटक गए पेड़वा चला उनका छोड़ाई नहीं चला चला पकड़ बे खड़ा है आई बाबू का 1 घंटा से
सो ये या तोरे बाबू वाली चिड़िया चरी तोरे पर खाना जा का बच्चा। हाँ तोरे बाबू के लिया चाहिए दवाई की निपोर के इनके कहानी अरे निपोर देबा तो सारा कहानियां बिगड़ जाई। काहे? अबे बुढ़ा आदमी सारा काम देखी, लड़का बच्चा खेती बाड़ी खेतवा तोरे बाबू के नाम है का आई साले कल लिया चली जाए दवाई के बहाने खेतवा अपने लोग के नाम करा ली नाही नाम इस तरह ना होई बिना एकरे बयान का चालू जौन है जब चलबे हुआ इजलास पर तो का कहा थे ओकरे बाद खांसा वोसे लागी तो सारी कहानियां बिगड़ जाई। काहे खांस के काहे सिगरेटरी मुंह पे चढ़ जाई चढ़ जा सकत जब हमारे तोहरे ऊपर चढ़ जात सिगरेटरीरों के ऊपर चढ़ जाए। अच्छा तय तोर बाबू बहुत खराब है। हाँ चढ़ बैठी ये तो का बच्चा। हाँ नेपाल से काम ना हो जाए का ना जमीनिया खातिर नेपाल से काम ना हो जाए नेपाल के ऊपर चढ़ ले खोपड़ी पे चढ़ ले तो नेपाल बुत हो जाए और बिगड़ जाए। ये हमार बच्चा सही कहा का कौनो बूढ़ पुरानिया से राय ले ली तो ज्यादा ठीक रही ना। हाँ बूढ़ पुरानिया से राय लिया तो अब ते बच्चा लौंडा रहा है तो हम कहाँ लिया जई मनई गलती सोची। हाँ वही कहा था चला चले हो चला लिया चले कौनो बूढ़ पुरानिया से राय ले। हाँ वो बुढ़ी आवत बे वही से राय लिया। हाँ चल आवा चली जाए चला ठीक तुम ना कहिया। हाँ जानी थी जाना तुम ना और का ढूंढे बाने को नहीं बाने फुटाती नहीं फुटाती नहीं ना। हाँ। बहुत कदी लगे का तवई नहीं बा। अरे बाप रे बुढ़िया हो गई का अब बुढ़ाई गई नहीं यही दांत सब बुझी ना कहाँ उचरी गया। लड़कवन का सहाय लड़के माना है सब भले नाती नटकुर सब भले यहाँ सब भले कमाता है आन नहीं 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 आन नहीं। अरे का बताइए हमारे नाती होती यहाँ सब नहीं अब चंद का करी है का होत रहा है ना खेला तो गर्दा कूदा से रहे मुड़ करते रहे तो यही सब होत रहा ना। और कबड्डी खेली वो खेली सुर्रा कबड्डी खेली नंगाई लुचाई नहीं रही नहीं जमाना में जितनी नंगाई लुचाई बा अरे तोहरे जमाना में सच्चाई रहा। हम माई बाप है जा खेल आया। हाँ दुआरे मारे खेलते रहे नहीं जाते रहे। हाँ अपने राजमा और का आपका राज अरे आपका राज तो दुनिया का वो हो गया है। अब राज दूसरा है हमारा सब राज दूसरा है। आपके राज में यही है न मोबाइल न मोबाइल कुछ नहीं रहा। चिट्ठी चौपाती जाती रही चिट्ठी चौपाती जाए नहीं ना जाए बंद हो जाए तो क्या करी। और का अब तो मोबाइल चली है देश का वो चला भैया तुरंत बुला लेती है तुरंत बुला के चली जाती है नहीं करी जाती है सब हो जात बात। हाँ समझा। हाँ भागत यहाँ कहती हैं कि चला चली न बनारस हो जाए कलकत्ता हो जाए लखनऊ हो जाए। भौजी का है बच्चा एक गाना सुनाओ विचार का। हाँ तो बच्चा इसे सुनाओ चल बे तरस कर जी और अच्छी बात झलक दिखला जा। हाँ। एक बार आ जा झलक दिखला जा एक बार आ जा तो भौजी झलक दिखला जाए आगे न फेरी देखा माई रहन के लगे दवाई पूछी चली। हाँ चल चला रामदास बच्चा। हाँ। तोरे बाबू कहाँ गए दिखात नहीं ना। अरे कौन चला गा हुई है चला चली माँ पूछिए चली बाद में तोरे बाबू से कहा जाए पूछा जाए। हे रामदास बच्चा। हाँ। हेदा तोर बाबू पहले माई लगे पहुँचा हो देख वादे पहुँचा तो वहाँ भैया का हाल बा। अच्छी हाल बा तू रामदास है का। हाँ रामदास है। अरे इतना बड़ा हो गया। हाँ भाई खवान पियान खूब जवान करें बहुत दूध माठा खवान। अच्छा हाँ ती मेरा रुआ किया हमार भौजाई का करी माई जब से इनके अम्मा बाबू मर गए पूरा अम्मा तो मरी गए बाबू तो खांसी वो मरा इनके किनारे यहाँ इनका इतना हम देखभाल करे दो तीन भैंस गाय रखे तो इनका खवाओ पियो न तो का करब हमके जल्दी जवान हो जाए कि देवरान आ जाए हमका ओरा मिले जल्दी। वही कहा था माई ये पहले बताओ माई हमरे का कहती बुढ़ाऊ बहुत तेज खोखी आवत रही। अरे खोखी आवत रही उछर के तोहरे बगलिया बकुला का ढेकार। हाँ बनरे का उहाई। हाँ माई यही हेर के लिए आवा। हाँ लोखरी के पाद। हाँ अब प्याज नीक हो जा। अरे माई तो खांसत हमरे तोरे बगलिया बैठ गए नीक दवाई बा। अरे माई तो सोचत रहे ले जाई थियन कड़ियार बिलकवा में अब मिली ऐसा ही ढड़िया उड़िया पर जाबे। हाँ चलता ही माई फिर हेरब तो देखब चलता ही हेरब। चली माई उहाई बकुला का ढेकार अच्छा का पाद मरसा का पात का माई
देख ले माई ऐसे नहीं बेरामी गाड़ी हमरे बुकाई तुम मन दवाई कह लेबे ते मर होई गई। अच्छा कम आई का लागा था दवाइया में ये दवाइया है यही आटे। अरे का के ना कहा फिर से बता नहीं बिसर के जाए। उंघाई हाँ बकुला के ढेकार हाँ मसक पाद हाँ ये तीनों लिया के पियाई दे। अच्छा कमाई सब कुछ तब मिल जाई मसा का पात कहाँ से मिली नारी वारी में बैठा रही पदही तो रोप ले पकड़ लेबे तो खुद ही पा दे देही। और चल पकड़ के गिला समझाई दे पात दे तो लिया घोर के पिया दे चल लिया चलिए। अच्छा हाँ जाने भाई हाँ चला देते बम्बो गोड़ हाथ धो लीन जाता है। हाँ हाँ तो तोरे बाबू के लिए चली दवाई जल्दी करा चला नहीं समझावत या गोरू भैंस लगा जूं। हाँ चला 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 चल भैया चला तो गोरुओ अपने ज्यादा बाटन भाई तो चल भौजी काहे मेरे बाबू मर गए हैं तबे चलबे कहां ते का बच्चा बता घर गेंदा खेले हम तो तोका नहीं जल्दी आए जल्दी हमका गोड़ हाथ धो मर जल्दी आए नहीं हाँ उनके खांसी ज्यादा होत बिया ना। अच्छा चला चला जाने बच्चा हाँ। तो जाता साइकिल लेके होते तक मैं अपने कपड़ों में हाथ मुंह पहुंच ले तब चली जा जाने चल आजकल दुपहिया का जमाना बा साइकिली से मोर भौजी का हाथ बैग लिया कि चला बाबा का अब कैसे एका करी पर 3 मिला कैसे जाबई बाबू कहाँ गए तो का बच्चा कम देखा जवानी में तो बुढ़ाई में तो का कितना दिखाई तोरे बबुआ यहीं पाछे देख बैठा। हाँ बाबू कहाँ गए बाबू तोरे बैठा है पाछे तो का बच्चा कम दिखा था जब जवानी में इतना कम दिखा बुढ़ाई में तो का कितना कम दिखा। अरे चश्मा लगवा ले भाई चश्मा लगा हम कहाँ बैठी है अब तू आगे बैठा कौनो तरह संभारब का आगे बैठा तब बच्चा पहले ले चल साइकिल ढलाने पर वहीं बैठा चल ले चल बहुत भौजी काहे बच्चों कहाँ गए बाबू पछुआ बैठा रहे तई अब कहाँ पछुआ तो नहीं बच्चा तई हमार कहा मान ले हाँ साइकिल खड़ी कर हाँ बुढ़ौना हमरे खांसी आवत है हाँ ओका पकड़ के ले चला जाई चला हाँ साइकिल ले जा घरे लौट के खड़ी के क्या बच्चा रे हाँ एक बुढ़ौना सही बात दे डालिम जहर जाई मरी महारानी गाड़ा था ना खांसत कर दे पहले जा कुनु रे बैठा नहीं जौन बूढ़ा माई रहन दवाई बताए हैं हाँ। वो दवाई कह लेते एक जहर दिया बना रे कहूँ भाई हाँ और का कह रहे वो था मसा का पाद मधा का पाद और खिका जन क्या कह रहे और बकुला के ढेकार बकुला के ढेकार वह तने में काम हो जाई हाँ ना हो तो में एक चिम्मट डाल दे मुँह से दवाई काम खत्म। हाँ। चल तो का यहाँ आके बैठ गया उतर कि तोर बाप बेटा की गधेला रास्ता डाटा थे बाप एका पकड़ के ले चले का चल महारानी गाला खांसत गायब हो जाता है। ए रामदास बच्चा हाँ तोर बाबू कहाँ गए एमा से निकाल उड़ी गए कहाँ गए उनका दवाई करावे के काम एमा से उड़ी गए कहाँ चला गए तोरे बाबू पता नहीं अब चला पता जात मारी गाड़ी मर जात खांसत अब एका कहूँ न ले जा। नमस्ते प्रणाम दोस्तों, हम लोग वीडियो बनाए हैं खांसी की बनवासी और इसमें बाबू रोल जिसने किया है उसको आप देखिए। हाँ। और बहुत ही अच्छा है। हाँ। ये बाबू का कपड़ा मेरे हाँ। बच्चे का रोल किए हैं। हाँ। और आप समझ सकते हैं कि दादा इसमें से गायब हो गए खांसी की ना। इसमें से गायब भरे ना खांसी बीमारी ऐसी खांसी आवत है कि हमें दादा गायब हो गए हैं। और यूट्यूब पे जाके अयांश दादा के हीरो यूट्यूब में दादा घुस गए में जाके और ये जरूर देखिए खांसी की बदमाशी और बहुत मजेदार वीडियो है। तो नमस्ते प्रणाम दोस्तों, जय हिंद।